हेलो गाइस, गुड इवनिंग। अभी मैं वॉक पे आई हूँ और व्यू इतना सुंदर है तो मैंने सोचा मैं रिकॉर्ड कर दूँ और लुक आ गया। आप लोगों को भी दिखाऊंगी। बहुत ज़्यादा सुंदर, बहुत ही ज़्यादा सुंदर। ऐसे लग रहा है जैसे बहुत किसी ने डिज़ाइन डाल के इनको यहाँ पे रखा है। आगे भी सुंदर है, थोड़े आगे भी देखेंगे। कितना सुंदर है। मेरा कैमरा कैप्चर नहीं कर पा रहा इस ब्यूटी को। रियलिटी में कितना सुंदर लग रहा है अभी देखने को। कितना सुंदर है।